हेलो फ्रेंड्स, बसंत के महीने में पॉलन्स का भी बहुत ज़ोर बना रहता है और हवाएं भी बहुत ठंडी चल रही होती हैं। तो अगर इससे आपको एलर्जी है, छींकें स्टार्ट हो गई हैं, नाक बहने लग गई हैं या गला में अटक रहे हैं पॉलन्स और आपको खांसी सी फील हो रही है, तो आप लेंगे दवाई एलियम सीपा 30C। एलियम सीपा 30C को आपको दिन में 4 बार लेना है, रिपीट करना है। 4-5 गोली एक बार में लेनी है और अगर लिक्विड में है तो 2 ड्रॉप्स 1 टीस्पून वाटर में आपको अगेन वैसे ही 4 टाइम्स अ डे लेना है।